वैद्य करनाल की तरफ से आपको सब सुख शांति का आशीर्वाद, सबको आरोग्य मिले, सब निरोगी रहें, यही हमारी चेष्टा है। देखिए, आज के सवालों में जो आपका सवाल है बहुत बढ़िया है, आज के मौसम के मुताबिक है। इसको बनाया भी आसानी से जा सकता है। यह खांसी के बारे में है। काली खांसी हो या सूखी खांसी हो, दोनों में यह काम करता है। बहुत बढ़िया है, बहुत पुराने टाइम से बनाया जाता है। इसके लिए क्या करना होता है, पीपल के पत्तों की भस्म बनानी होती है। यह भस्म 5 ग्राम भस्म बना के उसको कपड़े से मतलब छान लीजिए, कपड़ छान कर लीजिए। बांस के पत्तों की भस्म भी 5 ग्राम बना लीजिए, उसको भी कपड़ छान कर लीजिए। केले के पत्तों की भस्म भी 5 ग्राम लेकर कपड़े से छान लीजिए, बड़े पतले कपड़े से छान लेते हैं इनको। अपामार्ग चिट्टों, जिसको चिट्टा भी बोलते हैं, अपामार्ग, जिसके वो बीज चिपक जाते हैं हमारे कपड़ों से निकलते हुए, उसके पत्तों की भस्म भी 5 ग्राम लेनी है। मतलब सबकी भस्म बराबर बराबर 5-5 ग्राम लेकर सबको अच्छी तरह पीस के शीशी में भर लो। 1 ग्राम दवा शहद में मिलाकर चाटनी चाहिए सुबह शाम। सुबह नाश्ते के आधे घंटे बाद ले सकते हैं, शाम को 4-5 बजे ले लें। ये जो है काली और सूखी खांसी की रामबाण दवा है। खांसी इससे दुम दबाकर भाग जाती है। आप इसको बना के रखिए, प्रयोग कीजिए। मेरे चैनल वैद्य करनाल को देखते रहिए, लाइक शेयर व सब्सक्राइब कीजिए ताकि औरों का भी भला हो सके, औरों का भी फायदा हो सके। धन्यवाद आज का वीडियो देखने के लिए।